मतलब दो ऐसे चीजों को फ्यूज किया गया है जिसका दूर दूर तक कोई नाता ही नहीं है, लेकिन वो चिकन एंड क्यूकम्बर आप समझ सकते हो दोनों को फ्यूज करना, और तो और विद फ्रूट्स के साथ। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं जिस जगह हूँ वो जगह अपने में ही बहुत यूनिक है, बिकॉज इस रेस्टोरेंट को एक छोटी सी गैराज में बनाया गया है एंड दिस इज़ अ ब्रेन ऑफ अ फादर एंड अ डॉटर डुओ। सो मुझे ये जगह के बारे में जैसे ही पता चला मुझे बहुत क्यूरियोसिटी हुई टू नो कि ये जगह कैसे होगा, यहाँ का फूड कैसा होगा। बट ट्रस्ट मी, अभी तक टिल द टाइम आई हैव गॉन इन, मुझे यहाँ का इंटीरियर बहुत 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 ही अच्छा लगा। अब चलिए अंदर चलते हैं एंड देखते हैं कि इनका फूड भी वर्थ है या नहीं। अटेंशन ओवर योर वॉज दिस सेक्शन, दिस बुक सेक्शन पर्टिकुलरली। आप अगर अकेले आ रहे हो या आपके फूड को बनने में टाइम लग रहा है तो आपको बोर होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। यू कैन सेलेक्ट अ बुक फ्रॉम हियर एंड यू कैन रीड द बुक वाइल ईटिंग योर फूड या वाइल वेटिंग एज वेल। एंड वन मोर थिंग विच ड्रू माई अटेंशन वॉज दिस ब्यूटिफुल टेबल और उस पर लगा हुआ ये छोटा सा ट्रैक्टर एंड द मिनिएचर प्लांट। मीन्स आप देख सकते हैं इन्होंने इस छोटी सी जगह को कितने बेहतरीन एंड खूबसूरत तरीके से यूटिलाइज किया है एंड दैट्स व्हाट्स द मेन ब्यूटी ऑफ दिस प्लेस। सो वी आर फॉर्चुनेट ओवर हियर टुडे कि आज हमारे साथ यहाँ के ओनर मिस्टर पिनाकी दे है, जो हमारे क्यूरियोसिटी को और हमारे क्वेश्चंस को आंसर करेंगे। आई कैन श्योरली रिलेट, मेरी तरह आप लोग के अंदर भी काफ़ी सारे क्वेश्चंस होंगे टू आस्क एंड हु कैन आंसर इट बेटर देन द मैन हिमसेल्फ। सो सर, आई वेलकम यू टू माई चैनल। सर, सबसे पहले द फर्स्ट क्वेश्चन विच स्ट्राइक माई माइंड कि वाई दिस प्लेस इज नेम 25 मेन स्ट्रीट, वाई दिस नेम, हाउ इट केम इन योर माइंड? आई यूज टू रोम अराउंड द वर्ल्ड अ लॉट, आई स्टिल डू, एंड इफ यू विजिट एनी स्मॉल टाउन इन द US और यूरोप देयर इज यूजुअली अ स्ट्रीट कॉल्ड मेन स्ट्रीट एंड अ कॉमन स्ट्रीट। Every main street usually has a cafe, and me being an avid cafe goer, I wanted my first cafe to be named Main Street, and 25 is the number of this house, so 25 Main Street. Yeah. Okay, so now I got to know कि क्यों इसका नाम 25 Main Street है, and I know आप मेरी तरह आप में से भी कई लोगों का ये curiosity होगा, and like what's your inspiration behind opening this cafe? Oh, multiple inspirations are multiple. So one of the things I wanted to, do something different from my usual career, which was in IT, and I've shifted to hospitality and, restaurant and other businesses. I am an avid cafe goer, coffee drinker. I like a place where one can go around, chill, and it should not be very costly and, fad thing. True, it's just a true, part yeah. of lifestyle. Just go out, chill, work. That's why I kept laptop outlets everywhere. And so that's one. I like very good coffee, so I try to procure my coffee from various estates in Maharashtra and India and abroad. Oh, wow. So designer coffee beans. And the third, I want, my daughter is also part of it, as also my other partners. And I wanted to teach my daughter entrepreneurship. And one of the best ways to do it is to put her into it. So true. Beautiful thoughts, sir. Beautiful thoughts. It's really a beautiful thought, sir. So, sir, if you would be recommending two dishes from your cafe to our viewers, which two dishes you will recommend? Why two? I mean, all my dishes are recommended. I think more than 200 dishes. Your top two, which you My top the two. Obviously, coffee and the various flavored sodas that we have, definitely. And we keep changing our dishes all the time. As of now, I would say we have something called Polo Colada, which is a dish created by us. You can, at least one dish, you cannot Google and find it. It's created by us, so I would say you should come and taste it, rather than me describing a dish.
It's a main dish. Okay. And on the sides, definitely we have pizzas, sandwiches, various flavors. But specifically, one thing that, you know, stands out is our batter fried fish fritters. So try it. It's small size bites of fish or chicken or mushroom tossed in lemon garlic butter sauce after it has been fritted, double fried. So okay. it's very nice, and the way it's presented. Okay, so those two dishes definitely stand out, Okay, sir. So now you know ki aap log agar yahan aa rahe ho, to which two dishes aap log ko to must try banta hi hai. And there is one more twist. Kal se yahan par ek summer fruit fest for 2 months shuru hone wala hai, jahan pe you can get fruit sandwiches, polo colado, mango sundae, fresh fruit sundae, mixed fruit platter. Matlab mujhe to afsos ho raha hai ki main ek din pehle kyun aayi, but definitely main yahan wapas aaungi to try them. But agar aap log mere se pehle yahan aa rahe ho to inhe try zarur kijiyega, aur is video mein mujhe comment karke batayega ki kaun sa dish main isme se try kar sakti hu. So अभी तक तो मुझे ये जगह बहुत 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 यूनिक और अच्छा लग रहा है. एंड आई एम वेटिंग फॉर माय डिश टू कम, देन आई एम गोना टेस्ट एंड गोना रिव्यू कि वो कैसा है. एंड जैसा कि मुझे पता चला है, आज मेरे पास कुछ रहेगा ही नहीं बोलने के लिए. आई विल बी जस्ट नम एंड एन्जॉय माय फूड. सो आवर फर्स्ट डिश इज हियर, जो है चिकन सिजलर. यू नो, मैंने एक सेइंग सुना था कि जो चीज़ आँखों को भाती है वो मुंह को भी भाएगी और पेट में भी वो बहुत ही टेम्पटिंग लगेगी जाने के बाद. सो लुक वाइज तो ये बहुत अच्छा लग रहा है. आप देखो कितने अच्छे तरह से यहाँ पे भर भर के मशरूम्स दिया हुआ है, जुकिनी दिया हुआ है, बेल पेपर्स है. रुकिए मैं आपको दिखाती हूँ. मतलब वेजीज़ में इन्होंने कंजूसी तो बिल्कुल नहीं की है. और अगर आप इसका कॉस्ट सुनोगे ना तो आप चौंक जाओगे कि ये इतना रीज़नेबल है. आई थिंक इट वॉज जस्ट 400 रुपीज़. तो उसमें इतना कुछ मिल रहा है यार, और क्या चाहिए. और आप थोड़ा पास आओ तो मैं दिखाऊं. ये देखो, पहले तो आप ये वेजीज देखो. ओह, यहाँ पे कॉर्न्स भी है. दीज आर माई फेवरेट बेबी कॉर्न्स. मेरे से ना अब ज़्यादा रहा नहीं जा रहा, तो मैं तो अब इसे डायरेक्टली आई एम गोना डिग इन टू दिस. You know the history of sizzler? How did sizzler come into being? Mm-hmm. So sizzler, it's a global franchise actually. It's called sizzler. Mm-hmm. And it was first started in Culver City, California in January 27, 1958, by a restaurant here. So all our food history is part of our menu. If you take a look at the menu, it will tell you how pizza came into being, how, you know, Szechuan sauce came into being, what's the history of it. So most of the ingredients that we use, we have a little bit of a history. Like even mayonnaise, how did it come? How did the name sandwich come? So all of it is. Wow. So यहाँ पे अच्छा खाना ही नहीं मिलता, आपको proper knowledge भी मिलता है हर food के बारे में. So और चाहिए क्या? और you know, the best part is कि जब भी आप chicken steak खाओगे कहीं पे भी, तो वो ना थोड़ा chewy रहता है. ये आगे मैंने ये problem face किया है, पर जब मैंने इस चिकन को टेस्ट किया, ये इतना सॉफ्ट है और इतना टेस्टी है. इसका टेस्ट इतना माइल्ड है, यू नो, और इतना सूदिंग लग रहा है इन द पैलेट. इट्स कम्प्लीटली ऑसम, ट्रस्ट मी, इट्स अ मस्ट ट्राई डिश. I've received a beautiful fish fritter over here, जिसके बारे में मुझे zero knowledge था. And thanks to sir, उन्होंने मुझे बताया कि ये fish को fry करके lemon and garlic में toss करते हैं. And मैं यहाँ देख सक रही हूँ यहाँ पे toppings. And now let's taste. ये मैंने आज से पहले कभी खाया नहीं है, so this is my first time. ये काफ़ी क्रंची है, और इसका फिश का फिलिंग. आप इधर आओ, मैं आपको दिखाती हूँ. ये देखो, अगर मैं इसे ऐसे तोड़ती हूँ, ये देखो इसकी फिलिंग. एकदम भर भर के दिया है फिश. हाँ, बहुत क्रंची है.
और इसका जो लेमनी फ्लेवर आ रहा है ना विद गार्लिक, माइंड ब्लोइंग, मस्ट ट्राई है। अगर आप यहाँ आ रहे हो तो दिस इज अ मस्ट ट्राई फूड, थम्स अप फ्रॉम माय साइड। इतनी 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 गर्मी और ह्यूमिडिटी है हमारे कोलकाता में कि एक तो कोई अच्छा ड्रिंक बनता था, सो आई आस्क्ड देम कि यहाँ पे सबसे अच्छा ड्रिंक कौन सा होगा। तो उन्होंने कहा कि आपको खाने में क्या पसंद है, मैंने कहा वाटरमेलन। तो उन्होंने कहा कि क्यों ना इसी का फ्यूजन बना दे आपके लिए, वाटरमेलन सोडा। सो आप देखो यहाँ पे आप देखोगे वाटरमेलन के चंक्स भी दिखेंगे, and with that it was a very refreshing drink, I must say. And you know what, aap log ko pata hi hai mujhe zyada meetha bilkul bhi nahi pata, bilkul bhi pasand nahi hai, because wo no drink ko bahut overpower kar deta hai, but iska jo sweetness hai inhone itna minimum rakha hai ki actual watermelon ka jo proper taste hai wo aa pa raha hai. So mujhe ye cheez yahan bahut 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 hi acha laga. सर रिमेंबर वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपसे कहा था कि यहाँ पे ये समर फूड फेस्ट शुरू होने वाला है, बट द ओनर वाज काइंड ऑफ काइंड टू अस, उन्होंने दो पर्टिकुलर चीज़ हमें यहाँ पर दिया है। वन इज़ मैंगो साल्सा सॉस, जो मैं थोड़ा सा यहाँ पोर करूँगी, इट्स लाइक द मैंगो, आई कैन सी रॉ मैंगोज इन द साल्सा सॉस, और एक बंगाली, हर बंगाली का फेवरेट काशुंदी। सो उसे भी थोड़ा सा इनोवेटिव तरीके से बनाया गया है, पुटिंग मैंगो इन इट। सो कल से ये यहाँ पे अवेलेबल होने वाला है। यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो कि अगर आप यहाँ पे ग्रिल चिकन लोगे विथ, तो वो आपको मैंगो साल्सा के साथ मिलेगा, एंड उसके साथ साथ आपको सौते वेजिटेबल, मैश्ड पोटैटो एंड ब्रेड मिलेगा, एंड ओवर हियर यू हैव गोंदोरा चिकन विथ मैंगो साल्सा। सो हमारे पास यहाँ पे अभी तो फिलहाल फिश फ्रिटर्स है, तो हम देखते हैं इसके साथ ट्राई करके कैसा लगता है। आई थिंक ख़राब तो नहीं लगना चाहिए, पर पहले मैं ये सॉस को ऐसे ही ऑन इट ओन ट्राई करने वाली हूँ और देखने वाली हूँ कि इसका एक्चुअल टेस्ट है क्या। अगर किसी ने काशुंदी पहले खाया है तो वो ना थोड़ा सा हिट करता है पैलेट में, एंड उसके साथ ये टैंगी मैंगो, मतलब मुझे पता नहीं इन्होंने ये कॉम्बिनेशन कैसे ढूंढ कर निकाला, बट ये कॉम्बिनेशन वाकई बहुत अमेजिंग लग रहा है। ये ना थोड़ा तीखा और थोड़ा टैंगी, ये कॉम्बो बहुत अच्छा लग रहा है, एंड आई कैनॉट वेट टू ट्राई कि ये जब इसके साथ आप खाएंगे तो ये और कितना अच्छा लगेगा। नाउ लेट्स ट्राई इट विद साल्सा। इसमें भी देखो मैंगोज के चंक्स है। टमेटो ऐसे ही टैंगी होता है, उसमें मैंगो का तड़का सुपर टैंगी। तो अगर आपको खट्टा पसंद है तो आप साल्सा के साथ जाइए, और अगर आपको तीखा और खट्टे का कॉम्बो खाना है तो फिर आप ये काशुंदी डिप के साथ जाइए। पर दोनों डिप इंडिविजुअली अगर मैं कहूँ एक दूसरे से काफ़ी अलग है, और ये सोच को एग्जीक्यूट करना, हैट्स ऑफ, कम्प्लीटली हैट्स ऑफ। जब भी हम रेस्टोरेंट्स में आते हैं, एक कॉमन प्रॉब्लम जो पेरेंट्स को फेस करनी होती है विथ किड्स, कि वो बहुत जल्दी बोर हो जाते हैं और कहते हैं मम्मा घर चलो घर चलो घर चलो। मेरे साथ भी ऐसा ही कुछ होता है, तो उनका मन बहलाने के लिए भी इन्होंने कुछ स्पेशल यहाँ रखा है। एज यू कैन सी दे हैव गेम्स लाइक ओनो, सुडुकू एंड ये जेंगा, मेरा फेवरेट है। तो बच्चे यहाँ पे रोएंगे नहीं, रादर इन्जॉय करेंगे, एंड हो सकता है ये कैफ़े ऐसा पहला कैफ़े हो जहाँ बच्चे बोले मम्मी मुझे अभी घर नहीं जाना, मुझे थोड़ी देर यहाँ रुकने दो। सो ये भी एक अमेजिंग बात है ना।
आज तो मेरा संडे इज रियली अ फन डे. मुझे एक के बाद एक धमाकेदार सरप्राइजेस मिल रहे हैं. आफ्टर द अमेजिंग डिप मुझे कहा गया दैट होल्ड ऑन फॉर अ सेकेंड, एक और सरप्राइज आ रहा है, और सरप्राइज भी ऐसा कि जो मैंने कभी लाइफ में ना देखा है ना खाया है. अब ये डिश मेरे सामने आ तो गया बट इसे देख के मुझे समझ नहीं आ रहा ये आफ्टर ऑल है क्या. तो मैम आप ही बताइए कि ये डिश है क्या. एंड उसके पहले मैं ये बता दूं कि ये डिश एक प्लेटर का पार्ट है जो समर फूड फेस्ट का पार्ट होने वाला है 2 मंथ्स के लिए. तो इसको मिस तो करना ही मत, जल्दी जल्दी यहाँ आना इसे खाने. मेरे से तो ये रुका भी नहीं जा रहा है, मुझे वेट हो रहा है कब मैम बोले जल्दी और मैं इसे खाऊं. तो मैम आप जल्दी से बता दो कि ये है क्या. ये हम लोग फ्रूट एंड चिकन को थोड़ा सा फ्यूजन किया है. तो इसमें क्यूकम्बर को स्कूप करके एंड चिकन बॉईल करके उसके साथ मेयोनीज, चीज़ एंड पार्सले, अदर्स मसाला सब मिक्स करके इसमें हम लोग स्टफिंग किया है. उसके ऊपर फ्रूट्स डाले हैं एंड चीज़ ग्रेट करके ऊपर से गार्निश किया है. तो ये बहुत ही टेस्टी एक क्यूकम्बर बोट है. ये आप खा के बताइए आपका दर्शकों को. मैम सबसे पहले तो मैं बोलूँगी कि ऐसा कुछ कंसेप्ट को सोचना, हैट्स ऑफ फॉर दैट. थैंक यू सो मच. मैंने ऐसा कुछ पहले ना ही सुना है ना ही देखा है. मतलब दो ऐसे चीज़ों को फ्यूज किया गया है जिसका दूर दूर तक कोई नाता ही नहीं है. लाइक यू नो चिकन एंड क्यूकम्बर आप समझ सकते हो उन दोनों को फ्यूज करना, और तो और विद फ्रूट्स के साथ. सो लेट्स ट्राई ये कैसा होता है. क्यूकम्बर आपको पता है थोड़ा वाटरी टेक्सचर होता है, उसके अंदर ये बॉइल्ड चिकन जिसका एक बहुत प्यारा मिंस सा टेस्ट आ रहा है, उसके ऊपर चीज़ एंड फ्रूट का स्वीट सा टेस्ट. मतलब ये एक ऐसी चीज़ है ना जब आप खाओगे आप बस आंखें बंद करके ना इसे इंजॉय करोगे और अपनी टेस्ट पैलेट को बातें करने दोगे. मैं इतना बोल सकती हूँ क्योंकि जब मैं इसे खा रही थी मुझे थोड़ा डर सच्ची लग रहा था कि क्यूकम्बर के साथ चिकन हाय कैसा होगा. बट अब इसे खाने के बाद हाय ये बहुत अमेजिंग है, बहुत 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 ही अमेजिंग. सॉरी एक्चुअली मैंने यहाँ इतना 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 खा लिया है एंड ये संडे मेरे लाइफ का बेस्ट संडे था बिकॉज मैंने कुछ ऐसे बेहतरीन फ्रूट ट्राई किए हैं जो मैंने लाइफ में आज से पहले कभी नहीं ट्राई किया. एंड इन्होंने ये प्रॉमिस किया है कि वो हर 2-3 मंथ्स में अपनी रेसिपी में कुछ ना कुछ रेनोवेशंस लाते रहेंगे. तो आप सोच सकते हो क्यूकम्बर के साथ उन्होंने इतना प्यारा एक्सपेरिमेंट किया है, सॉस के साथ इतना प्यारा एक्सपेरिमेंट किया है, तो वो और क्या क्या कर सकते हैं. तो ये सब जानने के लिए तो आपको यहाँ आना पड़ेगा ना, और यहाँ का अमेजिंग खाना भी खाना पड़ेगा. तो फिर देर मत करो और स्पेशली ये समर फेस्ट ख़त्म हो जाए इसके पहले तो यहाँ आ जाओ और ये अमेजिंग फूड्स को ट्राई तो एक बार ज़रूर करो. दिस इज़ अ मस्ट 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 ट्राई प्लेस. एंड एज यूजुअल आई लव यू ऑल, और मैं ऐसे ही कोई नया बेहतरीन वीडियो में आप लोग को नेक्स्ट वीक ज़रूर मिलूंगी. तब तक के लिए लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल. बाय बाय.